नमस्कार दोस्तों। अगर आप अपने ब्रदर प्रिंटर को ऑन करते हैं या उससे फ़ोटोकॉपी करते हैं या प्रिंट निकालते हैं तो दोस्तों कुछ इस तरह की आवाज़ आ रही है कट कट। तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हम इस वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर। तो ब्रदर प्रिंटर को ऑन करते हैं, कुछ इस तरह की आवाज़ आती है। और जब ब्रदर प्रिंटर से फ़ोटोकॉपी करते हैं तो कुछ इस तरह की आवाज़ आती है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ब्रदर प्रिंटर के ड्रम यूनिट फ्रंट कवर को ओपन करना है और आपको ड्रम यूनिट को बाहर निकालना है और ड्रम यूनिट को आपको एक साइड रख देना है। और ब्रदर प्रिंटर में जिस जगह ड्रम यूनिट लगता है उसमें आपको अंदर देखना है और इसमें आपको एक गियर दिख रहा है, इसको आपको घुमाना है या आपको मूव करना है और इसमें से आपको आवाज़ को सुनना है कि आवाज़ आ रही है या नहीं आ रही। तो दोस्तों इसमें से आवाज़ नहीं आ रही है तो अब आपको ड्रम यूनिट को ही चेक करना है। तो ड्रम यूनिट से अब हम टोनर कार्ट्रिज को अलग करेंगे। तो दोस्तों इसको अलग करने के लिए आपको ग्रीन की को प्रेस करना है। तो दोस्तों आपका टोनर कार्ट्रिज अलग हो जाता है और यहाँ आपको एक स्क्रू लगा दिखेगा, स्क्रू को आपको खोल लेना है और उसके बाद आपको इस कवर को हटाना है और उसके बाद आपको ड्रम यूनिट के इस सेकंड पार्ट को आपको अलग रख देना है और ड्रम यूनिट के इस पार्ट को आपको एक साइड रख देना है। तो दोस्तों आपको सेकंड पार्ट को उठाना है और सेकंड पार्ट में आपको यहाँ पर कुछ गियर दिख रहे हैं। तो दोस्तों इन गियरों को आपको चेक करना है और इसमें भी आपको बहुत सारे स्क्रू दिखेंगे, यानी 3 या 4 स्क्रू दिखेंगे। तो इन तीनों स्क्रू को आपको ओपन कर लेना है और इन तीनों स्क्रूओं को आपको निकाल कर एक साइड रख देना है। और इसमें लगे इस कवर को आपको बहुत ही सावधानी से आपको उसको निकालना है। इस तरह आपको इस कवर को निकाल लेना है और कवर निकालने के बाद आपको एक साइड रखना है और उसके बाद आप उसमें आपको कुछ गियर दिखना है। तो इन गियरों को आपको एक एक करके निकालना है। तो दोस्तों पहले हम स्प्रिंग निकालेंगे और स्प्रिंग के बाद आपको इस वाले गियर को निकालना है, बड़े वाले गियर को। और इसके बाद आपको ये वाला गियर निकाल लेना है या आप ये वाला गियर निकालेंगे। दोस्तों आपको इस वाले गियर को निकाल लेना है इस तरह और इसके बाद आपको इस वाले गियर को निकाल लेना है और इस तरह आप सारे गियर निकाल लेते हो और आपको बाद में गियर लगाने में प्रॉब्लम आती है या आप गियर लगाना भूल चुके हैं तो दोस्तों उसके लिए एक हमने अलग से वीडियो बना रखी है, उसे जाकर आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह हमने दो एक साथ गियर निकाल लिए और अब इन गियरों को आपको चेक करना है कि कौन से गियर इसमें डैमेज है। तो दोस्तों ये गियर तो हमारा सही है। उसके बाद हम एक दूसरा गियर चेक करते हैं। तो दोस्तों ये गियर हम चेक करेंगे। तो दोस्तों ये गियर हमारा डैमेज हो चुका है। इस गियर में आप देख सकते हैं इसमें ये डैमेज हो चुका है, ये टूट गया एक साइड से। तो ये गियर हमारा आवाज़ कर रहा था कट कट। तो दोस्तों हम इसमें ये वाला गियर लगाएंगे। हमारे पास एक और गियर रखा था दूसरे प्रिंटर का, तो ये गियर हम लगा सकते हैं इसमें। और अगर आपके पास ये गियर नहीं है तो दोस्तों आप अमेजन से परचेज़ कर सकते हैं या आप ड्रम यूनिट को परचेज़ कर सकते हैं। लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर उसे परचेज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी हम फ़िलहाल ये वाला गियर हटा देंगे और हम ये वाला गियर लगाएंगे इसमें और इस गियर को हम एक बार लगाकर चेक करेंगे कि ये गियर लग रहा है या नहीं लग रहा। तो दोस्तों ये गियर लग गया है। ये गियर को आपको निकाल लेना है और पहले आपको ये गियर को लगाना है और ये गियर लगाने के बाद आपको फिर आपको ये वाला गियर लगाना है और इस गियर को आपको इस तरह आपको लगा देना है। एक बार आपको घुमा के लगाना है, आपको नहीं लगे तो एक बार उसको घुमा लेना है। इस तरह आपको लगा देना है इस गियर को और ये गियर लगाने के बाद आपको इस गियर को लगाना है। तो दोस्तों ये गियर को आपको इस तरह लगाना है और ये वाला गियर लगाने के बाद आपको अब एक और गियर है वो आपको लगाना है। इस तरह आपको इस वाले गियर को लगा देना है और साइड में आपको स्प्रिंग भी लगा देना है और एक बार आपको चेक करना है कि एक दूसरे सारे गियर सड़े हुए हैं, एक घुमाने पर सारे गियर घूम रहे हैं। तो दोस्तों इस तरह आपको चेक करना है और उसके बाद आपको इसका कवर लगाना है। कवर आप इस तरह लगा सकते हैं और कवर आपको लगाने के बाद आपको स्क्रू लगाना है। स्क्रू आपको 3 स्क्रू को आपको लगा देना है और स्क्रू लगाने के बाद आपको ड्रम यूनिट के फर्स्ट पार्ट को उठा लेना है
और उसको साफ़ कर लेना है। साफ़ करने के बाद आपको ड्रम यूनिट के सेकंड पार्ट को उसमें लगाना है। इस तरह आपको लगा देना है और लगाने के बाद आपको नीचे दबा देना है। तो इस तरह आपका सेकंड पार्ट लग जाएगा ड्रम यूनिट में। और इसको कवर को लगाना है। ये स्क्रू को बाद में लगाएंगे, पहले इसमें टोनर कार्टेज लगा दें। टोनर कार्टेज आपको इस तरह लगाना है। लगाने के बाद आपको नीचे दबा देना है। इस तरह आपका टोनर कार्टेज लग जाएगा और आपको प्रिंटर पर जाना है और फ्रंट कवर को ओपन करना है और ड्रम यूनिट आपको इस तरह लगा देना है और फ्रंट कवर को आपको लगाना है और प्रिंटर को आपको ऑन करना है। तो फाइनली प्रिंटर ऑन कर लिया है। तो प्रिंटर ऑन करने में आवाज़ नहीं आ रहा है। और अब हम फ़ोटो कॉपी भी करके देखेंगे। तो फाइनली हमारा फ़ोटो कॉपी भी आ चुका है और फ़ोटो कॉपी करने में भी आवाज़ नहीं आया। तो फाइनली हमारा ये प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह बहुत ही आसानी से आप भी ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय महादेव।